निकल गया। किसकी डोर के पास है? घूम गया उधर। दाना तो है, जाओ नीचे जाओ। नहीं आएगा आएगा। साइज में है उस साइड। यही चलेगा करीब बनाने को। दो कहाँ फंसी, डोर कहाँ फंसी है? तो यहाँ पत्थर में फंसी हुई है ऐसे क्रॉस में ना। दाना ये सामने ही नजर आ रहा है। हाँ जा सकते। ऑन है। अरे माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या निकाल लिया अंकल? ये निकाला माशाल्लाह, काकान निकाला हमने। ये पहली साइज थी हमारी माशाल्लाह, और पहला हमने ये काकान निकाला है। इंशाअल्लाह और भी माशाल्लाह माशाल्लाह निकालेंगे माशाल्लाह। जबरदस्त। बहुत दवाई ना लग गया। वो बजिए ना से बच्चे निकाला गया। मादी है। अच्छा कमर भाई, इस पे कौन सा दाना एक्सपेक्टेड है? अच्छा
तो ये दोनों दाने फिट हो गए और आप देखो खाना साला अल्लाह ने चाहा अल्लाह की रात को उम्मीद है कि दाने ये दोनों बाहर निकलेंगे इंशाल्लाह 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 ताला कोशिश करूंगा कि पूरी जाने इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इधर बना ये पानी दोनों दाने की साइड आ रही है। ओए होए जबरदस्त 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 माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। नीचे से जाओ बैर भाई आंकड़ा लगाओ सुनाब। उस साइड पे जाओ नीचे। डीज थोड़े टाइट निकल जाएगा। हाँ ये लाल डोर पकड़ ले हाथ से, लाल डोर मछली से हाथ। मार मार हाँ फंसा हुआ नहीं डोर में फंसा हुआ है। मार मार आंकड़ा मार आंकड़ा मार। पकड़ा मैं कहीं जा इससे नहीं उठाना, इससे नहीं। बिस्मिल्लाह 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 निकल जाएगा। निकल जाएगा ये। अहमद जाल में डालो, जाल में। कपड़ा है पहले कपड़े से इसको गिरे। आपका दाना कहाँ है? मेरा दाना भी फंस गया था ये डोर मेरी यहाँ फंसी हुई है। वैसे मेरा दाना आ रहा है। अच्छा अच्छा दाना किया था मैं डोर में लिपटा होता नहीं, इसको काटना पड़ेगा। और डोर तो तुम्हारी गई थी ना, डोर मेरे से आ गई। कमर भाई जबरदस्त। अच्छा छोटा ही दाना है ना? निकाल इसको, पत्थर नहीं टकाना। पकड़ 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 और
कपड़ा कपड़ा गलबड़े में हाथ डाल इसमें डाल दो, इसमें डाल दो।